अच्छा दीदी, आप डॉक्टर हो ना, तो फिर बताओ हमें हिचकी क्यों आती है? क्या हमें कोई याद कर रहा होता है क्या? कोई याद नहीं कर रहा होता है, सब हमारे ब्रेन और डायफ्राम मिलके ड्रामा कर रहे होते हैं। देखो, जब हिचकी आती है ना, तो हमारा डायफ्राम जो लंग्स के नीचे एक बड़ा डोम शेप्ड मसल होता है जिसे सांस लेने में यूज करते हैं, वो सडन कॉन्ट्रैक्ट करता है बिना हमारे कंट्रोल के, जिससे लंग्स के अंदर हवा जोर से जाती है। तो उसी लंग्स को प्रोटेक्ट करने के लिए हमारा वोकल कॉर्ड के बीच में एक ओपनिंग होती है जिसे हम लोग ग्लोटिस बोलते हैं, वो एकदम से बंद हो जाता है। तो ये सडन क्लोजर ही हिक साउंड का रीजन होता है। तो सिंपली जब हम लोग खाना जल्दी जल्दी खाते हैं या फिर स्पाइसी फूड खाते हैं या फिर गैस हो जाता है, तो डायफ्राम इरिटेट करता है, तो वो सडन कॉन्ट्रैक्ट करता है जिससे वोकल कॉर्ड बंद हो जाती है और हमें हिचकी का साउंड सुनाई देता है। अब समझ आया कि हिचकी क्यों आती है? हाँ दीदी, थोड़ा थोड़ा समझ आया। चलो एक एग्जाम्पल के तरीके से बताती हूँ। जैसे आंधी तूफान आती है तो हम अपने घर के गेट बंद कर देते हैं ना, ताकि हवा अंदर ना आए या कोई नुकसान ना हो। सेम उसी तरह हमारा बॉडी ग्लोटिस को बंद कर देता है ताकि लंग्स के अंदर हवा का ओवरलोड ना हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो फॉलो करना मत भूलना।